हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आप सोचेंगे इतनी दवाइयाँ रख के हम कर क्या रहे हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, सर्दियों का मौसम आ चुका है। इसमें खांसी बहुत सबको आती है। तो हम जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर हमें एक कफ सिरप लिखता है और वो कफ सिरप इतनी महंगी होती है और कभी कभी असर भी नहीं करती है। तो चलिए इसी सर्दी के मौसम में हम एक टैबलेट के बारे में आपको बताते हैं जो कि मार्केट में बहुत सस्ते में अवेलेबल हो जाएगी। ये दिखने वाली टैबलेट 10 गोली सिर्फ 10 रुपए में मिल जाएगी। इसका नाम है डैनिम। ये होती है एंटी कफ टैबलेट। ये टैबलेट जो है आप खांसी के लिए ले सकते हैं। इसके बहुत अच्छे इफ़ेक्ट होते हैं और ये मात्र 10 रुपए में मिलते हैं। ऐसी जानकारी के लिए जुड़े रहिए। लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट। थैंक यू फॉर वॉचिंग।